आपने कभी सोचा है कि सदियों पुराने अमल किस तरह जन्त को अपने काबू में लाते थे आज आप जानेंगे वो राज जो सिर्फ चंद लोगों को मालूम है आज मैं आपको एक ऐसा कदीम और ताकतवर अमल बताऊंगा जो जिनको हाजिर करने के लिए सदियों से इस्तेमाल हो रहा है का दावा है कि कुछ खास कलमात और औकात में जिन हाजिर होते हैं की हाजरी का तलबगार है उनको हाजिर करके अपने काम करवाना चाहता है उससे तो उसको चाहिए कि जुमेरात की रात को या सोमवार की आधी रात का वक्त मुकर करे और रात के वक्त जब सब लोग सो जाए तो अकेले कमरे में और वो भी अंधेरे वाला कमरा हो जहां पर रोशनी ना हो अगर लाइट वगैरह है तो उसको भी बुझा दे और फिर आप उसके अंदर जाये वाल बिछा कर बैठ जाए आपने अपना हिसार कर लेना है उसके बाद आपने बैठ कर लुबान की धुनी जलानी है लुबान को सुलगाना है और फिर आपने वजीफा पढ़ते हुए आपने बिला खौफ रहना है ये बहुत ही आसान अमल है जो आज मैं आपको बता रहा हूँ इसकी तरकीब इस तरह से आपने पहले तीन बरत पढ़ना है उसके बाद आपने तीन सौ तेरह मरतबा या कहार पढ़ना है इकतालीस तो मरतबा आपने सूर्य दिन पढ़नी है फिर आपने एक में पढ़ना है और तो फिर आपने दोबारा की रात को या फिर सोमवार की आधी रात को जिस रात में आप ये काम करते हैं ये अमल पढ़ते हैं उसी रात को फिर आपने दोबारा दोहराना है ये बहुत मुजरब है इससे जिन्हात हाजिर हो जाते हैं मल के दौरान एहतियात आपने ये करनी है कि दौरान अमल आपने आप किस से भी बात नहीं करनी और इस अमल के राज को राजी रखना है किसी को नहीं बताना कि आप अमल पर रहे हो जिन्नात की हाजरी के, के लिए आपने इस बारे में किसी को भी कुछ नहीं बताना बस आप जैसे ये अमल कर लेंगे आप देखेंगे कि धीरे धीरे जिन्नात आपकी जिंदगी में आना शुरू हो जाएंगे आपको वक्फे वक्फे से वो दिखाई देना शुरू हो जाएंगे आपके साथ वो बातचीत करेंगे और आप जो भी काम उनको बताओगे वो आपका कर देंगे आपने ये अमल पढ़ते हुए सिर्फ एक चीज का बहुत ज्यादा ख्याल रखना है और वो ये है कि आपने अमल पढ़ते हुए अपना ध्यान सिर्फ अपने अमल की तरफ रखना है बिना खौफ ना हरास के अपने अमल पढ़ना है आपने डरना बिल्कुल नहीं है क्योंकि वो आप एहसास के अंदर बैठे हुए और वो आपको कुछ नुकसान नहीं पहुंचा सकते आपको खौफ महसूस होता है तो फिर आप अमल रोक दे कुर्सी पढ़ते हुए आप हिसार से बाहर हो जाए और अपने कमरे में जाकर लोगों के साथ बातचीत करें और फिर ये दोबारा अमल आपने नहीं करना है अमल को उधर ही छोड़ देना है बस खत्म हो जाएगा ये। अमल और किसी को नुकसान देने के लिए आपने ये अमल नहीं करना जायज मकसद के लिए आपने ये अमल पढ़ना है खिलाफ आपने कोई भी उनसे काम नहीं कराना इस अमल को आपने मजाक या गलत इस्तेमाल के लिए बिल्कुल भी नहीं करना तो भी गलत मजाक के लिए या गलत मकसद के लिए आपने इसको इस्तेमाल नहीं करना बहुत ही ताकतवर अमलियात है मेरा तो मशा यह है कि यह अमल सिर्फ और तजुर्बेकार लोग ही करे। आने करें चैनल पर नुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब नहीं किया वो भी सब्सक्राइब कर ले